एक जंगल में टोनी नाम का एक छोटा बंदर रहता था। वह बहुत गरीब था। फटे पत्तों से बनी झोपड़ी, खाने को सूखे फल और हर दिन संघर्ष। एक दिन उसे नदी किनारे एक घायल चिड़िया मिली। टोनी ने उसकी मदद की और कई दिनों तक उसकी देखभाल की। ठीक होने के बाद चिड़िया उसे एक गुप्त जगह ले गई जहां एक पेड़ पर दुर्लभ सुनहरे फल लगे थे। टोनी ने उन फलों को बेचकर एक छोटा फल व्यापार शुरू किया। ईमानदारी और दया की वजह से उसका व्यापार बहुत तेजी से बढ़ा। कुछ ही समय में टोनी जंगल का सबसे अमीर और दयालु बंदर बन गया। संदेश: भलाई हमेशा लौटकर आती है।